ज़बूर 89। मैं हमेशा खुदावंद की शफ़क़त के गीत गाऊँगा। मैं पुश्त दर पुश्त अपने मुँह से तेरी वफ़ादारी का ऐलान करूँगा, क्योंकि मैंने कहा कि शफ़क़त अबद तक बनी रहेगी। तू अपनी वफ़ादारी को आसमान में कायम रखेगा। मैंने अपने बरगज़ीदा के साथ अहद बाँधा है। मैंने अपने बंदा दाऊद से कसम खाई है। मैं तेरी नस्ल को हमेशा के लिए कायम करूँगा और तेरे तख्त को पुश्त दर पुश्त बनाए रखूँगा। ए खुदावंद, आसमान तेरे अजाइब की तारीफ़ करेगा। मुक़द्दसों के मजमा में तेरी वफ़ादारी की तारीफ़ होगी, क्योंकि फ़लाक पर खुदावंद का नज़ीर कौन है? फ़रिश्तेगान में कौन खुदावंद की मानिद है? ऐसा माबूद जो मुक़द्दसों की महफ़िल में नहायत ताज़ीम के लायक है और अपने सब इर्द गिर्द वालों से ज़्यादा मुहीब है। ए खुदावंद लश्करों के खुदा, ए याह तुझसे ज़बरदस्त कौन है? तेरी वफ़ादारी तेरे चौगिर्द है। समुंदर के जोश खरोश पर तू हुक्मरानी करता है। तू उसकी उठती लहरों को थमा देता है। तूने राहब को मकतूल के माने टुकड़े टुकड़े किया। तूने अपने कवि बाजू से अपने दुश्मनों को प्रगंदा कर दिया। आसमान तेरा है, ज़मीन भी तेरी है। जहान और उसकी मामूरी को तू ही ने कायम किया है। शमाल और जनूब का पैदा करने वाला तू ही है। तबूर और हरमोन तेरे नाम से खुशी मनाते हैं। तेरा बाजू कुदरत वाला है, तेरा हाथ कवी और तेरा दाहिना हाथ बुलंद है। सदाकत और अदल तेरे तख्त की बुनियाद है। शफ़क़त और वफ़ादारी तेरे आगे आगे चलती हैं। मुबारक है वो कौम जो खुशी के ललकार को पहचानती है। वो ए खुदावन जो तेरे चेहरा के नूर में चलते हैं। वो दिन भर तेरे नाम से खुशी मनाते हैं और तेरी सदाकत से सरफराज होते हैं, क्योंकि उनकी क़ुव्वत की शान तू ही है। और तेरे करम से हमारा सीख बुलंद होगा, क्योंकि हमारी सिपर खुदावन की तरफ से है और हमारा बादशाह इसराइल के कद्दूस की तरफ से। उस वक्त तूने रोया में अपने मुक़द्दसों से कलाम किया और फरमाया कि मैंने एक ज़बरदस्त को मददगार बनाया है और कौम में से एक को चुनकर सरफराज किया है। मेरा बंदा दाऊद मुझे मिल गया, अपने मुक़द्दस तेल से मैंने उसे मस्सा किया है। मेरा हाथ उसके साथ रहेगा और मेरा बाजू उसे तक़वियत देगा। दुश्मन उस पर जबर ना करने पाएगा और शरारत का फ़र्जंद उसे ना सताएगा। मैं उसके मुखालफों को उसके सामने मगलूब करूँगा और उसे अदावत रखने वालों को मारूँगा, पर मेरी वफ़ादारी और शफ़क़त उसके साथ रहेंगी और मेरे नाम से उसका सींग बुलंद होगा। मैं उसका हाथ समुंदर तक बढ़ाऊँगा और उसके दाहिने हाथ को दरियाओं तक। वो मुझे पुकार कर कहेगा, तू मेरा बाप है, मेरा खुदा और मेरी निजात की चट्टान है, और मैं उसको अपना पिलोठा बनाऊँगा और दुनिया का शहनशाह। मैं अपनी शफ़क़त को उसके लिए अबद तक कायम रखूँगा और मेरा अहद उसके साथ ला तब्दील रहेगा। मैं उसकी नस्ल को हमेशा तक कायम रखूँगा और उसके तख्त को जब तक आसमान है। अगर उसके फ़र्जंद मेरी शरीयत को तर्क कर दें और मेरे अहकाम पर ना चलें, अगर वो मेरे आयन को तोड़ें और मेरे फरमान को ना माने, तो मैं उनको छड़ी से ख़ता की और कोड़ों से बदकारी की सज़ा दूँगा। लेकिन मैं अपनी शफ़क़त उस पर से हटा न लूँगा और अपनी वफ़ादारी को बातिल होने ना दूँगा। मैं अपने अहद को ना तोड़ूँगा और अपने मुँह की बात को ना बदलूँगा। मैं एक बार अपनी कद्दूसी की कसम खा चुका हूँ। मैं दाऊद से झूठ ना बोलूँगा। उसकी नस्ल हमेशा कायम रहेगी और उसका तख्त आफ़ताब के मानद मेरे हजूर कायम रहेगा। वो हमेशा चाँद की तरह और आसमान के सच्चे गवाह की मानद कायम रहेगा। लेकिन तूने तो तर्क कर दिया और छोड़ दिया। तू अपने ममसूस से नाराज़ हुआ है। तूने अपने खादिम के अहद को रद्द कर दिया। तूने उसके ताज को खाक में मिला दिया। तूने उसकी सब बाड़ों को तोड़ डाला। तूने उसके किलों को खंडर बना दिया। सब आने जाने वाले उसे लूटते हैं। वो अपने पड़ोसी की मलामत का निशाना बन गया। तूने उसके मुखालफों के दाने हाथ को बुलंद किया। तूने उसके सब दुश्मनों को खुश किया, बल्कि तू उसकी तलवार की धार को मोड़ देता है और लड़ाई में उसके पाँव को जमने नहीं दिया। तूने उसकी रौनक उड़ा दी और उसका तख्त खाक में मिला दिया। तूने उसकी जवानी के दिन घटा दिए। तूने उसे शर्म आलूदा कर दिया। ए खुदावन, कब तक? क्या तू हमेशा तक पोशीदा रहेगा? तेरे कहर की आग कब तक भड़कती रहेगी? याद रख, मेरा काम ही क्या है। तूने कैसी बतालत के लिए कुल बनी आदम को पैदा किया। वो कौन सा आदमी है जो जीता ही रहेगा और मौत को ना देखेगा और अपनी जान को पाताल के हाथ से बचा लेगा? या रब, तेरी वो पहली शफ़क़त क्या हुई जिसके बाबत तूने दाऊद से अपनी वफ़ादारी की कसम खाई थी? या रब, अपने बंदा की रसवाई को याद कर। मैं तो सब ज़बरदस्त कौमों की ताना ज़नी अपने सीना में लिए फिरता हूँ। ए खुदावन, तेरे दुश्मनों ने कैसे ताने मारे।
تیرے ممسو کے قدم قدم پر کیسے تانا زنی کی ہے اے خدا۔ خداوند عبدالآباد مبارک ہو، آمین ثم آمین۔